He was born on 2 October 1869 in Porbandar, Gujarat in Hindu family. He believed simple living and high thinking. He always was simple Sati. Under his able guidance, India became free on 15 August 1947. All people loved and respected him. I want to four lines about Bapuji. Ahimsa ka pujari, satya ki raah dikhane wala, imaan ka paath pada gaya hame, wo Bapu laathi wala, wo Bapu laathi wala. Thank you. Hey everyone, my name is Varali Dinesh Sarpe. Today is 2nd October. At first, I wish you all a very happy Gandhi Jayanti. Gandhi Jayanti is the birth anniversary of Mohandas Karamchand Gandhi. Gandhi popularly called Mahatma Gandhi. Gandhi Jayanti is known as International Day of Non-Violence. Mahatma Gandhi was a great freedom fighter of India. He is also Bappu and father of nation. He believed in simple living and high thinking. Mahatma Gandhi was a great follower of peace, truth and non-violence. At last, I would like to say his life is an inspiration for all of us. And we always remember him. Thank you. Good morning everyone. My name is Ishwari Keshav Thakur. Today I am here to speak a few words about Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi was a great Indian leader and freedom fighter. He was born on October 2, 1869 at Porbandar in Gujarat. He played a great and unforgettable role in the Indian freedom struggle. He did many movements like the Gandhi March, the Quit India movement, the Non-Cooperation movement, etc. He was a great follower of truth and non-violence. Gandhi is the symbol of love, peace, honesty and truth. His principles and ideology will continue to inspire us and future generations. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Bye.
Mahatma Gandhi. His mother name was Putra Bai. His wife name was Kastuba Bai. Mahatma Gandhi ji was the great leader of India. Thank you, friends, and thank you, teachers. आज़ादी के रक्षा केवल सैनिकों का काम नहीं है, पूरे देश की मजबूत सेना है। सत्य एक है मार्ग गई सर्विस विदाउट ह्यूमिलिटी सेल्फिशनेस एंड इगोटिज्म जहाँ प्रेम है वहाँ जीवन है, जहाँ पवित्रता है वही निर्भयता है। गांधी जी ने आजाद भारत का सपना देखा था और भारत को फिर से सोने की चिड़िया बनाने का संकल्प किया था। इस देश को गांधी जी के सिद्धांतों की जरूरत है जो लोग भूल गए हैं। चलो हम गांधी जी के बारे में लोगों को बताएं जो ये भूल गए हैं। माटी पुकार तो जय देश पुकार
ही पकड़े चलते हैं वो शान से, जालिम का पे धर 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 सुनकर उनका नाम रे। कलमा उनका छोटा सा और सरपट उनकी चाल रे, दुबले से पतले से थे वो चलते सीधा तान गए। Good morning. Very good. Today we are celebrating Mahatma Gandhi Jayanti and Lal Bahadur Shastri. Actually, it was in 2nd October. Today, 3rd October. Yesterday was holiday, that's why we are celebrating this day. Today. So today's program, guest Vice Principal Rinku Ma'am, role model Gandhiji and Lal Bahadur Shastri, in charge Reddy Ma'am, all teaching staff, non-teaching staff and my dear students. These are the two great leaders of our India and we have to learn something from them, right? So many students express their thoughts here and some songs and dance you perform, but we have to learn something from the Mahatma Gandhi and Lal Bahadur Shastri. Some students say the slogan that Satya Ahimsa, right? That Mahatma Gandhi ji always say the truth, Satya. Bolna chahiye? सच बोलना चाहिए? आप बोलते? पक्का? मैं पूछूंगा घर पे, सपोज अगर किसी ने किसकी पेंसिल ली कंपास में से, तो कौन कौन बताता है कि इसने पेंसिल ली करके? उधर पीछे मत देखना कि कौन बताता, यानी जो सच बोलते होंगे वही बताएंगे, बाकी लोग नहीं बताएंगे, राइट? एंड द तो आपको सच बोलना चाहिए, जैसे क्लास टीचर क्लास में आते और आप बोलते उनको कि इसने ये किया, उसने वैसा किया, इसने मेरी पेंसिल ली, इसने मेरी चोटी खींची, इसने बुक्स दिया, ये सब सच रहता, पक्का? और सेकंड थिंग जो है उसमें लिखा है कौन सी? अहिंसा। आप मानते हैं अहिंसा को? अभी छोटे हैं ना। अहिंसा मीन्स क्या होता? हिंसा मीन्स क्या होता? हिंसा पता नहीं आपको? ओके, जैसे किसी ने आपके गाल पे मारा, एक जोर से थप्पड़ दी, उसने आपको मारा मीन्स क्या हो गई? हिंसा हो गई। और आपने उसको नहीं मारा, ये हो गई अहिंसा।
यानी किसी की हिंसा नहीं करना, किसी को मारना नहीं, वो है अहिंसा। और गांधी जी किस पे विश्वास रखते थे? अहिंसा पे रखते थे। बोलते थे कि उसने अगर एक गाल पे मारा, आपने मुन्ना भाई पिक्चर देखा, उसमें है संजय दत्त जो है, उसमें एक गाल पे अगर मारी है तो वो क्या करते गांधी जी, ये गाल क्यों छोड़ दिया है, इस गाल पे भी मार दे। आप लोग करेंगे वैसा? भाई अभी तो आपने बोला कि हम गांधी जी जो है सत्य अहिंसा परमो धर्म, अभी बोला ना, बिकॉज वी आर फॉलोअर। अगर उनको अगर फॉलो करते हैं तो ये चीज भी फॉलो करनी चाहिए। अगर कोई मारता है तो मारना नहीं चाहिए। यू हैव टू टोल्ड योर क्लास टीचर, सब्जेक्ट टीचर्स, प्रिंसिपल मैम, नहीं तो फिर उसने मारा तो आप भी फाइटिंग शुरू। ऐसा नहीं करना। गांधी जी क्या बोलते थे, उसने अगर मारा है तो उसको उसकी जो गलती है तो उसको समझा देना चाहिए, रियलाइज करना चाहिए कि जो किया है उसने वो गलत किया है। और वो कैसे होगी, अहिंसा से ही होगी, फाइटिंग से सुलझेगी नहीं। फाइटिंग अगर करेंगे तो फिर दोनों को भी लगेगी और झगड़ा बढ़ जाएगा, दोस्त क्या बन जाएंगे, दुश्मन बन जाएंगे। तो झगड़ा करना नहीं, एक चीज सीखना कि हमेशा सच बोलना और कभी किसी से झगड़ा करना नहीं है। आज से आपको एक सभी क्लास टीचर्स और सब्जेक्ट टीचर्स आपको देखेंगे कि आपने फॉलो करते हैं या नहीं। और सेकंड थिंग जो है, लाल बहादुर शास्त्री जी जिस फैमिली से बिलोंग करते थे वो एकदम पुअर थी। जब वो प्राइम मिनिस्टर बने तब उनके लिए उनके पास ना गाड़ी थी, ना घर था, कुछ भी नहीं था। जब उनके लड़कों ने बोला कि डैडी यू आर अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, देन आल्सो वी हैव नो कार, कार नहीं थी उनके पास, आज सभी के पास कार है। तो उन्होंने फियाट कार उस समय ली थी और वो भी लोन निकाल के। तो अभी गरीब घर के थे लेकिन अपने देश के क्या बने, प्राइम मिनिस्टर बने। एवरीथिंग इज पॉसिबल, कुछ भी हो सकता है इफ़ यू ट्राई एंड डू द हार्ड वर्क। आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी मुकाम पे पहुंच सकते हैं, ऐसा आप लाल बहादुर शास्त्री जी के जीवन पे से सीख सकते हैं। सो ट्राई योर बेस्ट, और घर पे ऐसी जीत नहीं करना कि मुझे यही चाहिए। लाल बहादुर शास्त्री जी ऐसे कभी बोलते नहीं थे कि मुझे यही चाहिए वही चाहिए, लेकिन फिर भी क्लास में टॉपर थे और देश के प्राइम मिनिस्टर बने। सिर्फ एक ही लक्ष्य था कि हार्ड वर्क करना। सो यू डू द हार्ड वर्क एंड देन यू विल गेट द सक्सेस। थैंक यू वेरी मच।